السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الله سبحانه وتعالى سدعائك، الله سبحانه وتعالى آپ سب پر اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے اور آپ سب کی رہنمائی، اطاعت اور خیر کی طرف فرمائے. آج کے درس میں انشاءاللہ ہم سدہ سہو جو کتاب ہے علامہ تیمی رحمہ اللہ کی، اس کتاب کو ہم آگے انشاءاللہ اس کتاب کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. اور اس تعلق سے آج ہم پڑھیں گے کہ سجدہ سہو کمی. ایک تو ہم نے پڑھا کہ سجدہ سہو تین چیزوں کے جیسے ہوتا ہے. ایک تو نماز میں اگر ہم سے زیادتی ہو جائے تو سجدہ سہو ہوتے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ کمی، تو زیادتی کے تعلق سے ہم نے الحمدللہ پچھلے درس میں پڑھا. آج کے درس میں ہم اس چیز کو پڑھیں گے کہ نماز میں اگر کمی ہوتی ہے، نقص ہوتا ہے، تو پھر سجدہ سہو وغیرہ کا کیا حکم ہے. تو علامہ العثیمین رحمہ اللہ بیان فرماتے ہیں کہ نقص اور کمی، نماز میں اگر ہم سے نقص اور کمی ہو جائے تو ایسی صورت میں بھی ہم پر کیا ہے، سجدہ سہو کرنا واجب ہے. کیونکہ سجدہ سہو اس کمی کو کیا کرے گا، پوری کرے گا، بھرپائی کرے گا. لیکن یہاں پہ مسئلہ یہ آتا ہے کہ کمی ارکان میں بھی ہو سکتی ہے، واجبات میں بھی ہو سکتی ہے. اب اگر ارکان میں کمی ہے تو اس کے کیا مسائل ہیں، اور اگر واجبات میں کمی ہے تو اس کے کیا مسائل ہیں، یہ چیز ان کو انشاءاللہ ہم کو پڑھنی ہے. پہلی چیز ہے ارکان میں کمی، یعنی نماز کے جو ارکان ہم نے پڑھے ہیں شروط الصلاۃ شیخ محمد اللہ رحمۃ اللہ کی کتاب میں 14 ارکان. اگر ارکان میں کمی ہوتی ہے تو اس کا کیا مسئلہ ہے، تو اس تعلق سے ہم نے پڑھا کہ اگر کوئی نمازی اپنی نماز کے کسی رکن کو چھوڑ دے، یعنی 14 ارکان میں سے کسی رکن کو چھوڑ دے، تو اس کی ایک صورت تو یہ ہے کہ ایک انسان تکبیر تحریمہ کو چھوڑ دے، یعنی اللہ اکبر کہہ کے جو نماز کی ابتدا کرتے ہیں، اس تکبیر کو اگر کوئی انسان چھوڑ دیتا ہے تو اس کے تعلق سے ہم نے یہ بات پڑھی تھی کہ اگر کوئی انسان تکبیر تحریمہ کو چھوڑ دیتا ہے، چاہے وہ جان بوجھ کر چھوڑے چاہے وہ بھول کر چھوڑے، دونوں صورت میں اس کی نماز درست ہی نہیں ہے. رکن میں سے تکبیر تحریمہ اگر کوئی انسان جان بوجھ کے چھوڑے یا بھول سے چھوڑ جائے، نماز میں ہم کھڑے ہوئے ہم نے اللہ اکبر کہیں کہا نہیں، ہمیں ایسی نیت باندھ لی، نہیں ہوگی نماز. کیونکہ تکبیر تحریمہ تو نماز میں داخل ہونے کا ذریعہ ہے، تو اگر ہم تکبیر تحریمہ ہی ہم نے کہا تو نماز کیسے ہوگی، نماز نہیں ہو سکتی. تو رکن میں سے اگر تکبیر تحریمہ ہماری چھوٹتی ہے تو نماز کسی بھی صورت میں جائز نہیں ہے، چاہے ہم جان بوجھ کے چھوڑیں چاہے بھول کے چھوڑیں، دونوں صورتوں میں نماز نہیں ہوگی. تو علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ نے بھی یہی بات بیان کی ہے. اور اگر تکبیر تحریمہ کے علاوہ کوئی رکن انسان سے چھوٹ جاتا ہے تو اس کی دو صورتیں ہیں. ایک صورت یہ ہے کہ کوئی نمازی نماز کا کوئی رکن جان بوجھ کر چھوڑ دے. اگر کسی نے جان بوجھ کے کوئی بھی رکن چھوڑا تو اس کی نماز باطل ہو جائے گی. دوسری صورت یہ ہے کہ اس نے جان بوجھ کے نہیں چھوڑا لیکن وہ بھول گیا، اسے سہو ہو گیا، غلطی ہو گئی، بھول گیا وہ، اب اگر اس نے بھول کے چھوڑا ہے تو اس کی کیا تفصیلات ہیں، یہ ہمیں شروط الصلاۃ کے اندر الحمدللہ پڑھی تھی، لیکن علامہ تیمیہ رحمہ اللہ نے بھی یہاں یہ باتیں بیان کی ہیں تو ہم اس کو دہرا دیتے ہیں. آپ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اگر سہون غلطی سے چھوڑا ہے اور اس رکن کو چھوڑ کر نماز جاری رکھتے ہوئے دوسری رکعت میں
उस छोड़े हुए रुकन तक पहुंच गया है, यानी किसी इंसान का कोई रुकन छूट गया। आगे मिसाल देंगे शेख तो इंशाल्लाह आपके सामने मसला और वादे हो जाएगा कि भूल से कोई रुकन इंसान से छूट गया और उस रुकन को छोड़कर नमाज जारी रखते हुए इन नमाज को कंटिन्यू कर रहा है, दूसरी रकात में उस छोड़े हुए रुकन तक पहुंच गया है तो जो पहली वाली रकात है वो रकात लघु हो जाएगी, यानी उसको वो शुमार नहीं करेगा, वो कैंसिल हो जाएगी। और दूसरी रकात जो नाकिस इनकम्प्लीट रकात के बाद आएगी जिसमें उससे रुकन छूट गया, चाहे वो रुकू छूटा हो, चाहे वो कयाम छूटा हो, चाहे वो सूरतुल फातिहा छूटी हो, चाहे वो सज्दा छूटा हो, कोई भी रुकन छूटा हो, तो अब जो वो रकात उसकी लघु हो जाएगी जिस रकात के अंदर उससे रुकन छूट गया, और दूसरी रकात जो उस रकात के बाद इनकम्प्लीट नाकिस रकात के बाद जो दूसरी रकात कंप्लीट रकात आ जाएगी वो कंप्लीट रकात उस नाकिस रकात यानी इनकम्प्लीट रकात की जगह पर आ जाएगी। मिसाल के तौर पर किसी इंसान ने पहली रकात में गलती हुई, रुकन छूट गया, अब वो नमाज को जारी किए हुए, मिसाल के तौर पर रुकू करना भूल गया था, अब उसे याद ही नहीं आया, उसे याद आया कब, जब वो दूसरी रकात में रुकू पर पहुंच गया, यानी उस रुकन तक पहुंच गया जिस रुकन में उससे गलती हुई थी। तो अब ऐसी सूरत में वो पहली रकात शुमार नहीं करेगा, वो पहली रकात जो इनकम्प्लीट रकात, इनकम्प्लीट हम उसको इसलिए कह रहे हैं इसलिए को रुकन अदा नहीं हुआ तो वो नाकिस रकात हुई, तो अब वो पहली रकात को नहीं गिनेगा, शुमार नहीं करेगा, अब जो दूसरी रकात है ये पहली रकात के कायम मकाम हो जाएगी, यानी इसको हम पहली रकात समझेंगे। ऐसे कोई भी रकात में, दूसरी रकात में अगर ऐसी गलती हुई, तीसरी रकात में हमें याद आया तो चौथी में जैसा भी हो वैसे हम इसको समझेंगे। और अगर दूसरी रकात में यानी पहली रकात में उससे गलती हुई रुकू के अंदर, ठीक है, रुकू से छूट गया, अब दूसरी रकात में उस जगह पर नहीं पहुंचा है, किस पर, रुकन तक नहीं, रुकू तक नहीं पहुंचा है, उससे पहले पहले उसे याद आ जाए कि उसका रुकू छूट गया, उसका रुकन छूट गया है, तो अब ऐसी सूरत में क्या करेगा, तो वो ये उसके ऊपर वाजिब है कि वो उस रकात से यानी अगर उस रुकन तक नहीं पहुंचा है तो वो वापस पलट जाएगा, जो उसका रुकन छूटा है उस रुकन को कंप्लीट करेगा और कंप्लीट करने के बाद फिर दूसरी रकात शुरू करेगा। जिस जगह पहली रकात में रुकन को छोड़ा है तो छूटे हुए रुकन को अदा करेगा और उसके बाद बाकी नमाज पूरी करेगा। लेकिन दोनों हालतों में यानी चाहे उसे रुकन तक जब वो पहुंचता है दूसरी रकात में उस वक्त याद आए या उसे रुकन तक पहुंचने से पहले याद आ जाए, दोनों सूरत में उसे सज्दा सहू कब करना है, तो अल्लामा इब्न तैमिया रहमतुल्लाह कहते हैं कि दोनों हालतों में सलाम के बाद उस पर सज्दा सहू वाजिब होगा, यानी वो सलाम का सज्दा सहू कब करेगा, सलाम के बाद करेगा। और इसकी तफसीलात आगे हदीस आ रही है अब्दुल्लाह बिन बुहैना रज़ी अल्लाह अन्हा की, जो सही बुखारी की रवायत है 6670-6670, तो इंशाल्लाह आपको बता देंगे। फिर आपने एक मिसाल दी है कि इसकी एग्जांपल ये है कि एक शख्स पहली रकात में फर्स्ट रकात में दूसरा सज्दा भूल गया, यानी एक आदमी नमाज पढ़ रहा था और वो पहली रकात में क्या किया, दूसरा सज्दा करना वो भूल गया, और उस भूल को उस वक्त याद किया जब वो दूसरी रकात के दोनों सज्दों के दरमियान बैठा था, यानी कब याद आया, जब वो दूसरी रकात के दोनों सज्दों के दरमियान बैठा था। अब आप कहते हैं, आप रहमतुल्लाह फरमाते हैं, लिहाजा उसकी पहली रकात जो है वो नहीं मानी जाएगी, नहीं गिनी जाएगी, और दूसरी रकात जो है वो पहली रकात बन जाएगी, और दूसरी रकात को पहली रकात समझ कर अपनी वो नमाज को पूरी करेगा, यानी तीन रकात और पढ़ेगा और सलाम फेर कर सज्दा सहू करेगा, और फिर सज्दा सहू करके सलाम फेरेगा जैसा कि पहले हम पढ़ चुके हैं। और दूसरी मिसाल आपने इसकी ये दी है कि एक शख्स
पहली रकात के दूसरे सज्दे और उससे पहले के जुलूस को भूलकर छोड़ दिया। यानी एक आदमी ने क्या किया, पहली रकात का जो दूसरा सज्दा है उसको भी और उससे पहले का जो जलसा है यानी दोनों सज्दों के दरमियान जो हम बैठते हैं, बैठने को वो भूल गया और उस भूल को उस वक्त याद आया जब वो दूसरी रकात में रुकू से खड़ा हुआ, जब वो दूसरी रकात में रुकू से खड़ा हुआ, यानी दूसरे रुकन जो रुकन उसे छूटा था उस रुकन तक पहुंचने से पहले उसे याद आ गया, उसे पहले याद आ गया, तो रुकू से जब खड़ा हुआ तो उसे उस वक्त याद आया। तो आप रहमतुल्लाह फरमाते हैं ऐसी हालत में वो आदमी बैठ कर सज्दा करेगा, फिर अपनी नमाज पूरी करेगा और सलाम फेरेगा, फिर सज्दा सहू करके दोबारा सलाम फेरेगा। और ये जो किताब है, ये किताब ग्रुप में आप लोग को भेज दी गई है, ठीक है, इंग्लिश जुबान में भेजी गई है, उर्दू में भी आपको भेजी गई है, आप रोमन में भी आपको भेजी गई है, आप इसको बाद में पढ़ें तो इंशाल्लाह आपको ये चीज़ समझ में आ जाएगी और मिसाल से एग्जांपल से आपको इंशाल्लाह आसानी के साथ समझ में आ जाएगी। अब दूसरी सूरत एक ही है, ये तो अरकान का मसला था कि अगर अरकान में कमी होती है तो इसको हमने पढ़ा, लेकिन अगर कोई इंसान किसी वाजिब को छोड़ देता है, यानी कमी किस में करता है, वाजिब में करता है, नमाज के वाजिबात हमने पढ़े, शेख मोहम्मद रहमतुल्लाह ने फरमाया कि अल वाजिबात समानियतुन, इसके वाजिबात कितने, 8 हैं जो हमने पहले पढ़े। अब अगर कोई नमाजी के किसी वाजिब को जानबूझ के छोड़ता है तो उसकी नमाज बातिल है, किसी भी सूरत में जायज नहीं। वाजिब अरकान शुरूत वगैरह को जानबूझ के छोड़ना क्या है, जानबूझ के छोड़ने से नमाज बातिल हो जाती है, जैसा कि हमने इससे पहले पढ़ा है। लेकिन एक आदमी जो है भूल कर छोड़ देता है, यानी उसने जानबूझ के नहीं छोड़ा लेकिन गलती से भूल से उसे छूट गया, तो ऐसी सूरत में उसके लिए क्या मसला है। तो ये बहुत यानी पेचीदा मसाइल हैं, इसलिए अल्लामा अल-उसैमी रहमतुल्लाह ने मिसालें दे के समझाया हमको ताकि हम आसानी का साथ समझ सकें। लेकिन अगर आप दर्द ध्यान से गौर से नहीं सुनेंगे तो ये चीज़ आपको समझ में नहीं आएगी, इसलिए आपका पूरा ध्यान दर्द के अंदर होना चाहिए तो इंशाल्लाह आपको ये मिसाल समझ में आ जाएगी। आप रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि अगर भूल कर छूट जाता है और उस वाजिब की जगह को छोड़ने से पहले उसे याद कर लेता है, यानी उस आदमी को किसी आदमी से वाजिब में गलती हुई, ठीक है, वाजिब जैसे मिसाल के तौर पर वाजिबात में नमाज के 8 वाजिबात में एक वाजिब क्या है, एक वाजिब भी है कि 2 रकात के बाद तशहुद किया जाए, 2 रकात यानी 4 रकात वाली अगर नमाज पढ़ने तो दूसरी रकात के बाद तशहुद करना क्या है, वाजिब है, रुकन नहीं है लेकिन वाजिब है। अब इसकी मिसाल आगे इंशाल्लाह शेख देंगे तो हमको ये बात समझ में आ गई। अब एक इंसान जो है भूल कर छोड़ देता है और उस वाजिब की जगह को छोड़ने से पहले उसे याद आ जाता है, यानी उसने जो है क्या क्या मिसाल के तौर तशहुद नहीं किया लेकिन अभी वो उठने ही वाला था और उसे याद आ गया, या मुकम्मल तरीके से नहीं उठा था और उसे याद आ गया, तो अब क्या करेगा, उसके ऊपर वाजिब है कि वो बैठ जाएगा और कादा तशहुद करेगा, तहियात वगैरह पढ़ेगा। शेख मिसाल दे रहे हैं इंशाल्लाह आपको समझ में आ जाएगा कि उस वाजिब की जगह को छोड़ने से पहले उसे याद कर लेता है तो वो क्या करेगा, उसको अदा करेगा। नहीं, अभी इंसान खड़ा ही होने वाला था और इंसान को याद आ गया तो क्या करेगा, तशहुद करेगा, उसको पढ़ लेगा, तहियात वगैरह पढ़ लेगा। तो अब ऐसी सूरत में उसके ऊपर सज्दा से वाजिब नहीं हुआ, क्योंकि उसने उससे वाजिब छूटा नहीं, उसने वाजिब अदा कर लिया तो ऐसी सूरत में उसके ऊपर सज्दा से वाजिब नहीं होगा। दूसरी सूरत इसकी यह है कि अगर उस छूटे हुए वाजिब की जगह को छोड़ने के बाद, यानी जो उसने जो वाजिब छोड़ा है उस छूटे हुए वाजिब की जगह को, उस जगह को जो उसका मकाम उसका महल है उसको छोड़ने के बाद और उसके बाद वाले रुकन तक पहुंच जाए, उसके बाद वाला रुकन जैसे मिसाल के तौर पर क़याम है, ठीक है, वो तब जो है तशहुद जो है उसे करना था दो रकात के बाद लेकिन उसने नहीं किया, अब ये एकदम कंप्लीट खड़ा हो गया, अभी तीसरी रकात की क़याम में चला गया, तो क़याम क्या है, रुकन है, क़याम क्या है, रुकन है, जैसे हम पहले पढ़ चुके हैं,
तो अल्लाह नसीम रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि अगर उस छूटे हुए वाजिब की जगह को छोड़ने के बाद और उसके बाद वाले रुकन तक पहुंचने से पहले उसको याद कर लेता है, नहीं दूसरे रुकन तक अभी पहुंचता नहीं है, पहुंचने से पहले पहले उसको याद कर लेता है, तो ऐसे उस छूटे हुए वाजिब को वो अदा करेगा, यानी वो वापस जो है पलटेगा और उसको क्या करेगा, अदा करेगा, फिर अपनी बाकी तमाम नमाज पूरी करेगा और सलाम फेरेगा, फिर सज्दा सहू करेगा और दोबारा सलाम फेरेगा। फिर आप रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि और अगर उस वाजिब को छोड़कर दूसरे रुकन में पहुंच जाता है, यानी यहां पहली मिसाल आपने क्या दी, ये थी कि उस वाजिब को उसने छोड़ा, ठीक है, वाजिब को छोड़ने के बाद वाजिब के बाद वाली वाजिब के बाद जो बाद वाला जो रुकन है उस रुकन तक पहुंचता है और उसको याद आ गया, तो अब ऐसी सूरत में वो क्या करेगा, आपने कहा कि वो यानी उस छूटे हुए वाजिब को अदा करेगा, फिर अपनी बाकी नमाज पूरी करेगा। लेकिन दूसरी सूरत यह है कि उस वाजिब को छोड़कर वो दूसरे रुकन में पहुंच जाता है, दूसरे रुकन में पहुंच जाता है तो वो वाजिब उसे साकित हो जाएगा, यानी खत्म हो जाएगा। मिसाल के तौर पर इसकी आगे शेख मिसाल दे रहे हैं, तो इंशाल्लाह आपको ये मसला समझ में आ जाएगा। अब शेख कह रहे हैं कि लिहाजा उसे अदा किए बगैर अपनी नमाज को वो कंटिन्यू करेगा, जारी रखेगा और सलाम फेरने से पहले वो सज्दा सहू करेगा, ठीक है। ये जो है फर्क है, इसको समझना जरूरी है। पहले जो आपने बताया कि उस छूटे हुए वाजिब को अगर उसके बाद वाले रुकन तक पहुंचने से पहले उसको याद कर लेता है तो उस छूटे हुए वाजिब को अदा करेगा और अपनी बाकी तमाम नमाज को पूरी करेगा और सलाम फेरेगा, फिर सज्दा सहू करेगा। लेकिन अगर उस वाजिब को छोड़कर वो दूसरे रुकन में पहुंच जाता है तो वो वाजिब उससे साकित हो जाएगा, लिहाजा उसे अदा किए बगैर अपनी नमाज को कंटिन्यू करेगा और सलाम फेरने से पहले सज्दा सहू करेगा। फिर आप मिसाल दे रहे हैं, अभी इंशाल्लाह आपको मसला समझ आ जाएगा। शेख कह रहे हैं मिसाल के तौर पर एक आदमी नमाज पढ़ रहा है, नमाज पढ़ते वक्त वो दूसरी रकात के दूसरे सज्दे के बाद भूल कर और तशहुद अव्वल छोड़कर, पहला तशहुद छोड़कर तीसरी रकात की नियत से क्या किया उठा और पूरी तरह खड़े होने से पहले उसको अपनी गलती याद आ गई कि उसने तशहुद नहीं पढ़ा है, तशहुद के लिए नहीं बैठा है, नहीं उसने तशद्दुआ पढ़ी है। अब जो है पूरी तरह खड़ा होने से पहले उसको अपनी गलती याद आ गई तो वो बैठ जाएगा और तशहुद पढ़ेगा, फिर अपनी नमाज पूरी करेगा। इस हालत में उस पर सज्दा सहू वाजिब नहीं होगा क्योंकि वो पूरी तरह खड़ा नहीं हुआ था, रुकन में दाखिल नहीं हुआ था, तो उसके ऊपर सज्दा सहू नहीं वाजिब होगा। और अगर उसकी याद उसको अच्छी तरह सीधे खड़े होने से पहले आई, यानी एक तो मतलब ये कि हल्का सा खड़ा हुआ, जो पहली मिसाल कि तीसरी रकात की नियत से उठा और पूरी तरह खड़ा होने से पहले ही उसको याद आ गया तो उसने पूरा कर लिया, तो उस सूरत में उसके ऊपर सज्दा सहू वाजिब नहीं। दूसरी सूरत यह है कि उसकी याद उसको अच्छी तरह सीधा खड़े होने से पहले, यानी वो खड़ा तो हो गया है लेकिन कंप्लीट सीधा नहीं खड़ा हुआ है, उससे पहले पहले अगर उसको याद आ गया तो वो लौट कर बैठेगा और तशहुद पढ़ेगा, फिर अपनी बाकी नमाज पूरी करेगा और सलाम फेर कर सज्दा सहू करेगा, फिर आखिरी सलाम फेरेगा, यानी नमाज पूरी करके करेगा और सलाम फेर देगा, फिर सज्दा सहू करेगा। और सज्दा सहू के बाद, जैसे कि हम पढ़े हैं कि सज्दा सहू के बाद भी क्या है, सलाम फेरना है, जैसा कि इससे पहले हम पढ़ चुके हैं। तीसरी सूरत यह है, और अगर उसको याद, यानी जो उससे गलती हुई, जैसे मिसाल के तौर पर उससे तशद्दुद जो छूटा, कायदा छूटा है, अगर उसकी याद उसको पूरी तरह खड़े होने के बाद आई, कब पूरी तरह खड़ा हो गया कयाम में, तीसरे कायदे में पूरी तरह खड़ा हो गया, अब अगर उसको याद आई
तो अब वो जो है वो लौट कर अदा नहीं करेगा, वो नहीं, अब वो नहीं जाएगा उसको जो है कादा के लिए बैठने, यानी तशहुद के लिए नहीं बैठेगा। अब वो क्या करेगा, वो अपनी बाकी नमाज पूरी करेगा और सलाम फेरने से पहले सज्दा सहू करेगा। बाद लोग ये गलती करते हैं कि दूसरी रकात में अगर वो तशहुद करना भूल गए तो तीसरी रकात में बैठ जाते हैं, ये गलत है। ये नहीं, अब अगर आप दूसरी रकात के लिए खड़े हो गए मुकम्मल, तो अब आपको तशहुद नहीं करना है, अब आपको नमाज कंटिन्यू करनी है, तीसरी रकात में तशहुद नहीं करना है, कंटिन्यू करनी है। फिर आप क्या करेंगे, नमाज पूरी करेंगे और दुआएं वगैरह पढ़ेंगे तशहुद में, फिर सलाम फेरने से पहले दो सज्दा सहू करेंगे और सलाम फेर देंगे। अब इस मसले की दलील क्या है, इस मसले की दलील हज़रत अब्दुल्लाह बिन बुहैना रज़ी अल्लाह अन्हु की रिवायत है, जिसको इमाम बुखारी इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह दोनों ने रिवायत किया है, और रिवायत पहले भी मैं आपको बता चुका हूँ, 6670 सही बुखारी के अंदर 6670 नंबर पर यह रिवायत मौजूद है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन बुहैना रज़ी अल्लाह अन्हु बयान फरमाते हैं कि अन्ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम صلى بهم الظهر कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें जहर की नमाज पढ़ाई, فقام في الركعتين الاوليين और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम فقام في الركعتين الاوليين अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहली दो रकातों से, यानी मतलब दो रकात पहली दो रकातों से आप सल्लम खड़े हो गए, ठीक है, वलम यजलिस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं बैठे, यानी आपने फर्स्ट तशहुद नहीं किया, फकाम الناس معه तो लोग भी आपके साथ खड़े हो गए, हत्ता इदा कदा सलाता यहां तक कि जब आपने नमाज पूरी की, यानी नमाज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज को जारी रखा यहां तक कि आप नमाज पूरी करने के करीब पहुंच गए, यानी तशहुद में नमाज पूरी की, वंतदर الناس تسلیما और लोग सलाम का इंतजार करने लगे कि अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करेंगे, सलाम फेरेंगे, लोग आपके सलाम का इंतजार करने लगे, तो कब्बरा व हुवा जालिसुन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकबीर कही इस हाल में कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए थे, यानी बैठे बैठे आपने तकबीर कही, फसजदा सजदतैन फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो सजदे किए, क़ब्ल अन युसल्लिमा इससे पहले कि आप सलाम फेरें, सलाम फेरने से पहले आपने दो सज्दा सहू किए, सुम्मा सल्लमा फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम फेरा, ठीक है। सही बुखारी के जो मैंने आपको हदीस नंबर बताई है उसके अल्फाज थोड़े मुख्तलिफ हैं, ये जो है अल्फाज शेख अलामा उथैमीन रहमतुल्लाह अलैह की किताब के अंदर बयान किए थे, वो मैंने आपको पढ़ के सुनाए। सही बुखारी की जो रवायत मैंने आपको बताई है उसमें हज़रत अब्दुल्लाह बिन बुहैना फरमाते हैं कि सल्ला बिना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें नमाज पढ़ाई, فقام في الركعتين الاوليين قبل ان يجلس और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहली दो रकातों से खड़े हो गए इससे पहले कि आप बैठते, यानी तशहुद के लिए बैठते, فمضى في صلاته और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी नमाज को यानी कंटिन्यू किया, فلما قضى صلاته जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज कंप्लीट करने लगे, انتظر الناس تسليمه तो लोग आपके सलाम का इंतजार करने लगे, فكبر وسجد قبل ان يسلم तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकबीर कही, इससे पता चला कि सज्दा सहू के लिए तकबीर कहना है, तकबीर وسجد फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सज्दा किया इससे पहले कि आप सलाम फेरते, ثم رفع راسه फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना सर मुबारक उठाया, ثم كبر फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकबीर कही, وسجد और फिर सज्दा किया, ثم رفع راسه फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना सर मुबारक सज्दे से उठाया, وسلم और सलाम फेर दिया। तो इस हदीस से हमें ये पता चला कि सज्दा सहू के लिए हमें क्या कहनी है, तकबीर कहनी है, ठीक है, और सज्दा सहू के अंदर हम वही दुआ पढ़ेंगे जो हम सज्दों में दुआ पढ़ते हैं, ठीक है, और दो सज्दों के दरमियान हम बैठेंगे तो हम वही दुआ पढ़ेंगे जो दो सज्दों के दरमियान हम दुआ पढ़ते हैं। तीसरी चीज हमें ये भी पता चली कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दूसरे सज्दे से उठे तो रावी ने डायरेक्ट फरमाया कि वसल्लम आपने सलाम फेर दिया, नहीं आपने तशहुद नहीं पढ़ा, तो मान लीजिए तशहुद पहले हमको पढ़ लेना है, अगर सलाम से पहले हमको सज्दा करना है तो तशहुद वगैरह दुआएं वगैरह सब पढ़ के उसके बाद सलाम से पहले
दो सद्दा सहु करेंगे और सद्दा सहु करने के बाद दुआ पढ़े बगैर हम सलाम भेजेंगे। और सलाम के बाद अगर हम सद्दा सहु करते हैं तो उसकी भी सूरत यह है कि हम तकबीर कह के दो सद्दा सहु करेंगे और सद्दा सहु करने के बाद हमें दुआ नहीं पढ़नी लेकिन सलाम फेरना है। तो ये तफसीरात हम इससे पहले भी अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ चुके हैं। तो ये तो एक थी कि अगर नमाज में कमी हो जाए तो हमें ये जो है मसला करना है। इसके बाद इंशाल्लाह आगे वाले दर्स में हम लोग पढ़ेंगे कि नमाज में अगर शक हो जाए, यानी नमाज में अगर शक हो जाए तो उसके क्या मसाइल और क्या अहकाम हैं, वो इंशाल्लाह हम बाद में पढ़ेंगे। अल्लाह सुबहान व तआला से दुआ है कि अल्लाह सुबहान व तआला मुझे और आपको आफियत के साथ रखे और जो कुछ हमने पढ़ा अल्लाह सुबहान व तआला उस पर हमें अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए और अल्लाह सुबहान व तआला हमारी नमाज़ों को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक अदा करने की तौफीक नसीब फरमाए। वसल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व बारक अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन व मन तबिअहुम बि इहसान इला यौमिद्दीन।